तो हेलो दोस्तों, अगर आपके भी मोबाइल की रिंगटोन बजना बंद हो चुकी है या बजती है तो धीरे आवाज़ आती है पहले स्टार्टिंग में, फिर बाद में तेज़ हो जाती है। तो दोस्तों, आज मैं इस समस्या को दूर करने के लिए आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अपने मोबाइल की रिंगटोन को हम कैसे ठीक करते हैं, और अगर ठीक नहीं हुई तो मैं आपको आज ये ट्रिक बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपनी समस्या को दूर कर सकोगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है, और सेटिंग में आने के बाद में आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करेंगे। फिर उसके बाद में क्या करेंगे, ये जो साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिख रहा है आपको, इसको क्लिक करना है। तो दोस्तों, वो आपकी सेटिंग, मोबाइल की रिंगटोन नहीं बज रही है, और अगर बज भी रही है पहले धीरे आवाज़ आती है बाद में तेज़ हो जाती है, तो दोस्तों उसकी पूरी की पूरी समस्या इसी के अंदर मिलेगी आपको। तो दोस्तों, मैं आपको आज बताऊंगा कि आप अपनी रिंगटोन की प्रॉब्लम को कैसे दूर कर सकोगे। इसको करने के बाद में आपकी रिंगटोन बहुत तेज़ आवाज़ करेगी और आपका वाइब्रेशन भी मोड ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों, आपको क्या करना है कि जो ये नीचे वाला बटन दिखना है, इसको आप ऑफ करना है। ये ऑन रहेगा दोस्तों, आपको इसको ऑफ करना है। ऑफ करने के बाद में आपको क्या करना है, सबसे पहले बैक आ जाना है। बैक आने के बाद में क्या करना है, फिर वापस इसके अंदर आना है, और ये जो भी साउंड मोड है इसको सबको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, आपका पूरा काम यही हो चुका है। यही हो चुका है पूरा काम होने के बाद में आपको दोस्तों क्या करना है, आपकी जो भी समस्या प्रॉब्लम थी वो सब दूर हो चुकी है। तो दोस्तों, आप अपने पास वाले फ़ोन से, किसी भी फ़ोन से एक बार अपने मोबाइल को चेक कर सकते हो। चेक करने के बाद में दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो आपको, हमारी वीडियो को लाइक करें, और यूट्यूब चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, आपको अगर ये समस्या दूर होती है तो हमारी यूट्यूब में वीडियो में आके और आप कमेंट में अपना राय जरूर दें, और वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों। तो दोस्तों, इसी वीडियो के लिए नेक्स्ट बार मिलते हैं दोस्तों, अगली बार। जय हिंद।